का एग्जाम पेपर सही है कैसा आ रहा है? इजी टू मोड आ रहा है, थोड़ा हार्ड किस तरीके का? और थोड़ा सही है, लेवल बढ़िया है पेपर का। जो हार्ड नहीं है, सही है। क्वेश्चन किस तरीके के आ रहे हैं, कौन से टॉपिक से आ रहे हैं? मैथ शुरू में तो साइंस धर दिया था, उसके बाद करंटली मैथ धरा, और फिर उसके बाद रीजनिंग धरी, रीजनिंग के बाद करंट अफेयर्स के थोड़े बहुत क्वेश्चन रॉन्ग आ रहे हैं। रॉन्ग मतलब थोड़े गलत आ रहे हैं, जो हमें पढ़ाया वो कुछ नहीं है उसमें, करंट अफेयर में अलग ही है लेवल थोड़ा सा। कहाँ से पढ़े हो? मैं रोजगार विद अंकित भाटी से।